हेलो, नमस्ते। ये वीडियो पिछले वीडियो का ही कंटिन्यूएशन है। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूंगी। इस वीडियो में मैं बताऊंगी एडल्ट और एल्डरली पर्सन्स का हियरिंग टेस्ट कब कब करवाना चाहिए। जॉन हॉपकिंस मेडिसिन एसोसिएशन ने बताया है कि एक बेसलाइन टेस्ट करवाने की ज़रूरत है जो कि 21 और 65 साल के बीच में करवानी चाहिए, ताकि अगर कभी हियरिंग लॉस डेवलप होता है तो पता चले कि अचानक हुआ है या पहले से ही था या बाद में धीरे धीरे एक्वायर हुआ है और उसके लिए क्या फर्दर इवैल्यूएशंस की ज़रूरत है। आजकल सबसे अलार्मिंग जो हो गया है वो है घंटों फोन पे बातें करना। इंडिया में ज्यादातर कॉर्पोरेट्स में जब एनुअल हेल्थ चेकअप होता है तब सब टेस्ट रहते हैं, बट हियरिंग चेक नहीं रहता है। तो अगर आप कॉर्पोरेट में हो या किसी और प्रोफेशन में हो और आपके एनुअल हेल्थ चेकअप में हियरिंग टेस्ट नहीं है तो प्लीज मेडिकल बोर्ड में रिकमेंड कीजिए कि हियरिंग चेक भी बहुत जरूरी है। कुछ काम ऐसे होते हैं जो कि नॉइजी प्लेस में करने होते हैं, जैसे कि कुछ कहीं फैक्ट्री में जॉब करना, ट्रैफिक पुलिस का काम। अगर आपके केस में ऐसा है तो प्लीज साल में एक बार जरूर हियरिंग चेक करवाइए। इसके अलावा अगर आप किसी नॉइजी स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व हैं, जैसे कि गन शॉट हो गया, फायर क्रैकर्स हो गया, तो वैसे में भी आपका जो नॉइज लेवल है परमिसिबल लेवल से ज्यादा जाता है और साल में एक बार हियरिंग चेक जरूर करवाइए। एक और जो अलार्मिंग कंडीशन है वो है हेडफोन यूज करना। आजकल टीनेजर्स, बच्चे, बड़े बहुत ज्यादा हेडफोन यूज करते हैं। इवन नॉइजी प्लेस में भी गाने सुनते सुनते जाते हैं, ट्रेन में, मेट्रो में। आप नॉइजी प्लेस में अगर हेडफोन यूज करते हो तो नॉर्मल वॉल्यूम में आपको नहीं सुनाई देगा, आपको वॉल्यूम हाई लेवल पे करना पड़ेगा। उससे क्या होगा, आपको भले ही सुनाई नहीं दे रहा है पर आपका ईयर स्टिमुलेट हो रहा है, बहुत ज्यादा स्टिमुलेट हो रहा है। उससे आपके कानों में जो हेयर सेल्स हैं वो डैमेज हो रहे हैं और वो टेम्पररी डैमेज होते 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 कहीं ऐसा ना हो कि आपको परमानेंट हियरिंग लॉस हो जाए। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बताया है कि 1.1 बिलियन लोग तेज म्यूजिक सुनते हैं अपने हेडफोन से, जो कि हाई रिस्क पे है। और अगर आप ऐसा कुछ करते हैं तो प्लीज इमीडिएटली इस हैबिट को बंद करें और साल में एक बार हियरिंग टेस्ट जरूर करवाएं। अगर आप किसी भी वजह से प्रोलॉन्ग्ड एंटीबायोटिक ले रहे हो या ऑटोटॉक्सिक ड्रग ले रहे हो तो आपको कानों की जांच करवाने की जरूरत है। कभी कुछ एक्सीडेंट हुआ है, जैसे कि गाल में किसी ने मार दिया है या कभी फाइटिंग हो गई है या कहीं गिर गए हैं या कुछ बड़ा एक्सीडेंट हो गया है और आपको कान में कुछ तकलीफ हो रही है या नहीं भी हो रही है तो भी आप एक बार कानों की जांच जरूर करवाएं। पिछले वीडियो में बताया था कि कानों का दर्द कभी भी इग्नोर नहीं करना। कभी आपको या ओल्ड एज में या बच्चों में कभी भी कानों का दर्द इग्नोर नहीं करना है और तुरंत डॉक्टर के पास जाना है, दिखाना है। ज़रूरत पड़े तो मेडिसिन लीजिए एंड उसके बाद इन्फेक्शन या जो प्रॉब्लम है वो ठीक होने के बाद एक बार हियरिंग चेक ज़रूर करवाइए।